नमस्ते दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको कीबोर्ड के बारे में टाइपिंग करना सिखाऊंगा कि टाइप कैसे करते हैं कीबोर्ड में। ये देखिए, यहाँ पर ये वाली आपकी फर्स्ट रो है, ये इसको होम रो बोलते हैं। इसके ऊपर की जो रो होती है उसको क्या बोलते हैं, उसको अपर रो बोलते हैं, ठीक है। और इसके नीचे की ये वाली को बॉटम रो बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये टाइपिंग हमें कहाँ करनी है, ये नोटपैड में करनी है, ठीक है। तो हम नोटपैड आपको ओपन करके दिखा देते हैं कि नोटपैड कैसे ओपन करते हैं। चलिए हम नोटपैड को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर ये पहले से ही ओपन है, ठीक है। सिंपल आपको यहाँ पर सर्च बार में टाइप करना है नोटपैड और यहाँ पर एंटर कर देना, ठीक है। तो फर्स्ट हमें क्या करना है, नोटपैड में फर्स्ट हमें इस रो का ही आपको प्रैक्टिस करना है। कैसे करना है, ASDF और G, और ये इसको बोलते हैं सेमीकोलन, ये वाले को क्या बोलते हैं, सेमीकोलन बोलते हैं, ठीक है। और LK, मैं आपको एक इमेज यहाँ पर दिखा देता हूँ जिसके द्वारा आप प्रैक्टिस करना, ठीक है। तो अब क्या करना है, सिंपल ASDF G स्पेस, अंगूठे से स्पेस, सेमीकोलन, इसके बाद आपको क्या करना, LK, इसके बाद J, फिर H, इसका ASDF J, इसी तरीके ASDF G, सेमीकोलन LJH, इसी तरीके से आपको टाइप करना है, ठीक है। फर्स्ट रो का है, हमें सबसे पहले क्या करना है, प्रैक्टिस करना है इसी तरीके से, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको एक इमेज दे दूंगा प्रैक्टिस करने के लिए, आप कोई भी इंग्लिश नोटबुक हो गया उससे कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ ये आपका फर्स्ट डे रहेगा, आगे हम अपर रो के बारे में सीखेंगे। तो आप इतना ही तब तक प्रैक्टिस करिए और सीखिए, ठीक है। करेंगे इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो कैसे करेंगे, इसी तरीके इस पे आप सेम देखिए ASDF G इसी तरीके से, ठीक है। तो क्या बोला, KHHALAL SAD side LAD lag FAD fad add DAD dad JAD dad H, इसी तरीके से आपको ऐसे करेंगे तो आपकी स्पीड तेजी से हो जाएगी। शुरुआत में मेरी भी स्पीड बहुत स्लो थी दोस्तों, ठीक है। इस तरीके से आप करोगे तो आपकी स्पीड बढ़ जाएगी, ठीक है। ठीक है, इसके आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर जो आप देख रहे हो, ठीक है, यहाँ पर जो आप नोटपैड में आपकी मान लीजिए ये वर्ड्स हो गए, ठीक है। ये जो भी वर्ड्स हो गए इनके क्या बोलते हैं, ये वर्ड्स आपको बहुत छोटे दिखाई दे रहे हैं। तो आपको क्या करना है, फॉर्मेट पे जाना है और फ़ॉन्ट पे जाना है, ठीक है। फ़ॉन्ट पे जाने के बाद आप क्या करोगे, इनको थोड़ा सा इनकी जो फ़ॉन्ट साइज है उसको बढ़ा लोगे, ठीक है, और ये बढ़ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मैं एंटर नहीं करता हूँ और न्यू लाइन में आ जाता है। तो न्यू लाइन में आने के लिए आपको क्या करना है, यहीं फॉर्मेट में वर्ड रैप कर दोगे तो ऑटोमेटिक आप न्यू लाइन में आते रहोगे, ठीक। इसके बाद आपको सेव करना है, तो क्या करना है, फाइल पे क्लिक करना है और यहाँ पर क्या करना है, सेव एज पर क्लिक करना है। तो आपका ये सेव पे क्लिक करोगे तो एक डायलॉग बॉक्स आएगा, सेव करने के लिए सेव हो जाएगा टेक्स्ट फाइल। इसका एक्सटेंशन क्या रहेगा, .txt, ठीक है। ये लोकेशन यहाँ क्या दे रहा है, दिस PC डेस्कटॉप दे रहा है। आप चाहे तो इसे कहीं पे भी सेव कर सकते हैं, ठीक है। तो हम इसको क्या करेंगे, सेव कर देंगे होम रो नाम से, ठीक है, होम रो फर्स्ट डे, ठीक है। तो इसको ऐसे सेव कर देंगे, ये सेव हो गया। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, प्रैक्टिस कर लिए। अब मिलते हैं एक नए और लेटेस्ट वीडियो में और उसमें सीखेंगे हम अपर रो के बारे में, ठीक है। तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों।